बरतरी के मेले में हम पहुंच चुके हैं। ये हमारे गांव से यहाँ पे प्याऊ लगाया जाता है, हर साल लगाया जाता है ये। हेलो दोस्तों, ये देखो अब हम ये है हमारा आज से यहीं पे सेवा देंगे। आज से यहाँ पे स्टार्ट हो गया और हम बरतरी में अभी अंदर घूम के आएंगे। पहले अभी आपको मंदिर भी दिखाया जाएगा। ये हमारे गांव से प्याऊ लगती है यहाँ पे हर साल। तो उस प्याऊ पे रुके हैं हम, बैठ रखे हैं यहाँ पे। तो हम भी थोड़ा सा यहाँ पे आगे थोड़ा सा योगदान दे रहे हैं। अभी मतलब इतना ही भीड़ बढ़ाता नहीं है, आगे चलेंगे, आगे होगी भीड़। कल से स्टार्ट, आगे भी भीड़ है। हेलो, और ये देखो मैं बात कर रहा हूँ अभी वीडियो कॉल पे इससे। ये देखो दोस्तों, मेले की रौनक देखो। जैसे जैसे आगे आ रहे हैं वैसे वैसे रौनक बढ़ती जा रही है मेले की। कितनी अच्छी सजावट है यहाँ पे। जैसे जैसे आगे चलेंगे वैसे वैसे राम राम बहुत बेहतरीन चीज़ देखने को मिलेगी। ये देखो, आप खुद देख सकते हैं। अभी तो हम बरतरी से लगभग 3 किलोमीटर दूर है। अभी बरतरी का स्थान तो बहुत आगे है, 3-4 किलोमीटर दूर है अभी बरतरी से। पर इससे पहले की सजावट है, आगे की सजावट बहुत बेहतरीन सजावट है आगे। ये देख सकते हो, टाइम पास। हर मंडप को बहुत बेहतरीन तरीके से सजाया गया है यहाँ पे। तो गाइस हम देखो मंदिर में जा रहे हैं सब लोग। तो ये देखो मेरे साथ आ रहे हैं सभी। ये सोच रहे चूरमा कहाँ पे बनेगा, चूरमा जीमने के लिए चल रहे हैं। ये देखो सब चल रहे हैं भाई। तो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी भीड़ आ चुकी है, बढ़ रही है, मतलब कल और बढ़ेगी। तो हम मंदिर में जा रहे हैं। तो भाई एक बार जय लगा दो बरतरी, बोलो बाबा की जय। तो गाइस हम अभी आपको थोड़ी देर में मंदिर दिखाएंगे। ये देखो, ये पानी का फव्वारा ले रहे हैं यहाँ पे। ये देखो, ये सब ठंड ले रहे हैं, थोड़ी थोड़ी ठंडक। इनको गर्मी लग गई थोड़ी दूर में चलते चलते। अब इनको कौन बताए, मैं खुद थक गया। मुझे खुद गर्मी लग रही है। देखो पसीना पसीना हो गया। पसीना तो आता ही है यार, है ना, पसीना तो आता ही है यार। पसीने हो गए, पसीना हो गए, सब हवा खा रहे थे। आज मेले का दूसरा दिन है और हम यहाँ पे प्याऊ पे बैठे हुए हैं। आज से भीड़ बढ़ना स्टार्ट हो गई है मेले में। आज से भीड़ बढ़ना स्टार्ट हो गई है मेले में। ये हमारा प्याऊ है, यहाँ पे धर्म कर रहे हैं लोग। ये देखो, ये बच्चे धर्म कर रहे हैं यहाँ पे। वो अंकुर है पीछे। मेले में भीड़ बढ़ती जा रही है, ये देखो आप। और मेला स्टार्ट हुआ ही है आज। शाम को भीड़ और भी ज़बरदस्त होगी मेले में। ये देखो, भीड़ की संख्या बहुत ज़बरदस्त है मेले में। भीड़ बहुत ज़बरदस्त है। शाम को और भी ज़बरदस्त भीड़ रहेगी, रात को और भी ज़बरदस्त भीड़ रहेगी मेले में। का परिणाम है कि लोग आज रात को बारिश बहुत शानदार हुई है बरतरी के। इस वजह से हमने वो वीडियो बनाए थे डांस प्रोग्राम के। अब देखो वापस मेले की रौनक देखो। रूपा रेल नदी की रील बनाने के लिए जा रहे हैं। रूपा रेल नदी आ रही है बहुत शानदार। अभी आपको रूपा रेल नदी का
नजारा दिखाया जाएगा। तो नदी के ऊपर अभी नहीं जा सकते, बरसात वापस आना स्टार्ट हो गई है। देख सकते हैं पूरी पब्लिक यहाँ पर स्थायी रूप से जमा है। अभी नदी पर जाना खतरे से खाली नहीं है। नदी पर कुछ देर के पश्चात जाएंगे, बरसात हटेगी तब। बरसात आने की वजह से पूरा मार्केट डाउन था। अब ये देखो सबके कपड़े गीले हैं, कपड़े खरीदने के लिए दुकान पर खड़े हैं, पर क्या रेट ज्यादा बता रहे हैं। ये देखो वापस भीड़। तो गाइस हमारे बड़ा का वापस स्टार्ट हो गया है। बरसात होते ही हमारी आवाज भी डाउन हो चुकी है मार्केट की तरफ। स्पीकर फट गए हैं हमारे सबके। कोई दिक्कत नहीं, आवाज कभी कहीं हो, हमारी आवाज की गेंद मर गई। ये राहुल था, ये राहुल यही था। अभी हम जा रहे हैं रूपारेल नदी पर। कितनी भयंकर नदी आ रही है देखेंगे, आपको भी दिखाएंगे। अभी उसके बाद में मेले में पहुंचेंगे दोबारा से। बरसात नहीं रुक रही है भाई साहब, अभी तक बरसात रुकने का नाम नहीं ले रही है। श्रद्धालु बहुत भयंकर परेशान है। कुछ पल के लिए रुकती है। 11 बजे से बरसात हो रही है, रात के 3 बज चुके हैं, बरसात नहीं रुक रही है अभी तक। बरतरी पुलिया की साइड का 4 फुट ऊपर के पानी आ रहा है। ये बैरियल वेरियल सब टूट गए, पुलिया टूट गई है, देख सकते हैं आप। ये देख सकते हैं आप, पुलिया 4 फुट ऊपर पानी आ रहा है। पूरी पुलिया तहस नहस। बारिश रुकने के बाद में ये देखो वापिस मेले में रौनक। रूपारेल नदी के ऊपर से करीब 4 फुट ऊपर पानी चला है। 4 फुट ऊपर हो के चलिए रूपारेल नदी आज।